હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો એજ્યુકટેકનો ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ છ વિષય હિન્દી નિઃ સ્વર્ધન પોથીનો પાઠ છ ન્યાય પાઠ છના સ્વર્ધન પોથીના તમામ પ્રશ્નોના જવાબની અહીં આપણે સમજ મેળવીશું આ વિડીયોનો હેતુ વિદ્યાર્થીઓ માત્ર સરળતાથી સમજીને લખી શકે તે માટેનો છે તેથી વિદ્યાર્થી મિત્રો દરેક પ્રશ્નોના જવાબ વિડીયોમાંથી જોઈને લખવાને બદલે તમારા વિચારો મુજબ જવાબ લખવા પણ જરૂરી છે તો ચાલો શીખીએ પાઠ છ ન્યાય सौ प्रथम प्रश्न नंबर एक अ सही विकल्प चुनकर चौरस में सही का निशान कीजिए सवाल नंबर एक न्याय कहानी में किस जमाने की बात की गई है साचो जवाब थे पुराने जमाने की बात की गई है बे बची हुई मोहरों को व्यापारी ने कहा रख दिया तेल भरे घड़े में रख दिया त्रन, तेलियों ने कैसे निर्णय किया जवाब थे ऊपर के सभी चार न्याय कहानी में किसकी बात की गई है जवाब न्याय की पांच न्याय कहानी में हमें किसकी झलक मिलती है न्याय और बुद्धिमत्ता की झलक मिलती है। प्रश्न नंबर एक ब निम्नलिखित वाक्य कौन किसे कहता है लिखिए एक यह तेल का घड़ा मैं आपके घर रख कर जाना चाहता हूँ यह वाक्य अली ख्वाजा वाजिद से कहता है ब आप तहकाने तो में रखे तेल के घड़े से थोड़ा तेल निकाल लाइए यह वाक्य वाजिद की बीवी ने वाजिद से कहा त्रण मैं कैसे मान लूं कि उसमें सोने की मोहरे थी वाजिद ने अली ख्वाजा से कहा चार मैंने तुम्हारा खेल देखा तुम बहुत समझदार हो खलीफा ने हसन से कहा पांच घड़े का तेल दो महीने पूरा ना लगता है दोनों तेलियों ने हसन से कहा छह हुजूर में तो छह महीने पहले मक्का की यात्रा करने गया था अली ख्वाजा खलीफा से कहता है सात आप अपना घड़ा तहखाने में रखाइए ख्वाजा से कहता है आठ आप काजी की अदालत में जाइए लोग अली ख्वाजा से कहते हैं नौ आपने अभी ख्वाजा के घड़े से तेल और मोहरे निकाल ली है लोग अली ख्वाजा से कहते हैं दस आप इस घड़े के तेल की जांच कीजिए हसन ने दोनों तेलियों से कहा त्यार बाद प्रश्न नंबर अ प्रश्नों के उत्तर लिखिए। सवाल नंबर एक अली ख्वाजा क्या काम करते थे जवाब अली ख्वाजा बगदाद शहर में व्यापार करता था बे अली ख्वाजा ने मक्का शरीफ की यात्रा पर जाने का क्यों निश्चय किया अली ख्वाजा के पास एक हजार सोने की मोहरे इकट्ठी हो गई तो उसने मक्का शरीफ की यात्रा का निश्चय किया प्रश्न नंबर बे ब निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए एक अली ख्वाजा ने मोहरे तेल में क्यों छुपाई होगी तेल के रंग के कारण मोहरे दिखाई न पड़े इसीलिए अली ख्वाजा ने मोहरे तेल में छुपाई होगी बे मित्र के साथ हमें कैसा व्यवहार करना चाहिए मित्र के साथ हमें सच्चे ईमानदार और सम्मानपूर्ण व्यवहार करना चाहिए हमें हमेशा अपने मित्र के साथ सच्चाई से पेश आना चाहिए और किसी भी परिस्थिति में झूठ नहीं बोलना चाहिए तरण खलीफा ने हसन को अपने दरबार में क्यों बुलाया एक दिन खलीफा अपना बेश बदल कर शहर में घूम रहे थे एक जगह उन्होंने कुछ लड़कों को न्यायालय का खेल खेलते हुए देखा वे चिपकर उनका खेल देखने लगे जो लड़का न्यायाधीश बना था उसकी समझदारी और निर्णय करने की पद्धति उन्हें बहुत अच्छी लगी उन्हें लगा कि अली ख्वाजा और वाजिद के झगड़े को यह लड़का सुलझा सकता है इसीलिए उन्होंने हसन को अपने दरबार में बुलाया का मोहरे छुपाना सही, सही नहीं था वह अपने मित्र अली ख्वाजा के विश्वास का उल्लंघन कर रहा था अली ख्वाजा ने अपने घड़े में तेल भरकर मोहरे सुरक्षित रूप से रखे थे और वाजिद से उन्हें बिना छेड़े रखने का आग्रह किया था लेकिन वाजिद ने न केवल घड़े में से तेल निकालने के बाद मोहरे चुपके से निकाल लिए बल्कि उसने अपने मित्र की संपत्ति में विश्वासघात किया यह धोखाधड़ी थी जो नैतिक रूप से गलत है और अवैध थी वाजिद ने अपने स्वार्थ के लिए इस चोरी को अंजाम दिया जिसके परिणाम स्वरूप उसे सजा मिली पांच अली ख्वाजा और वाजिद के बीच झगड़ा क्यों हुआ वाजिद ने अली ख्वाजा के घड़े से तेल निकालने के साथ उसमें रखी मोहरे भी निकाल ली तेल तो उसने फिर से भर दिया पर मोहरे चुरा ली अली ख्वाजा ने मक्का की यात्रा से लौटकर अपना घरा देखा तो उसमें मोहरे नहीं थी उसने मोहरों के बारे में वाजिद से पूछा तो वाजिद ने मोहरे चुराने से साफ इनकार कर दिया इसीलिए उन दोनों के बीच झगड़ा हुआ था छ अली को काजी से खलीफा के पास क्यों जाना पड़ा अली ख्वाजा को काजी से खलीफा के पास इसीलिए जाना पड़ा क्योंकि काजी की अदालत में पक्के और ठोस सबूतों के अभाव में उसका मामला हल नहीं हो सका। काजी ने दोनों पक्षों की बातों को सुना लेकिन बिना प्रमाण के वाजिद के खिलाफ कोई सजा नहीं दे सका इसीलिए अली ख्वाजा ने न्याय पाने के लिए खलीफा के पास अपील की साथ खलीफा ने हसन को अपने दरबार में क्यों बुलाया एक दिन खलीफा अपना भेष बदलकर शहर में घूम रहे थे एक जगह उन्होंने कुछ लड़कों को न्यायालय का खेल देखते हुए कहा वे छिपकर उनका खेल देखने लगे जो लड़का न्यायाधीश बना था उनकी समझदारी और निर्णय करने की पद्धति उन्हें बहुत अच्छी लगी उन्होंने लगा कि अली ख्वाजा और वाजिद के झगड़े को यह लड़का सुलझा सकता है इसीलिए उन्होंने हसन को अपने दरबार में बुलाया आठ खलीफा ने भेष बदलकर घूमते हुए क्या देखा ने भेष बदल कर घूमते हुए कुछ लड़कों को न्यायालय का खेल खेलते हुए देखा वह लड़के न्याय का फैसला कर रहे थे उनमें सच्चा, सच्चा न्याय बहुत सूझबूझ और समझदारी से किया उसने सबसे पहले दोनों पक्षों अली ख्वाजा और वाजिद की बातें ध्यान से सुनी फिर उसने दो तेलियों को बुलवाकर घड़े के तेल की जांच करवाई जिसमें उन्होंने बताया कि तेल दो महीने पुराना है इससे अधिक नहीं यह जानकारी महत्वपूर्ण थी क्योंकि अली ख्वाजा ने छह महीने तेल खरीदा था इसीलिए खोला गया था और मोहरे निकाली गई थी हसन ने इन सबूतों के आधार पर वाजिद की चोरी का खुलासा किया और सही न्याय दिया दस वास्तविकता जानने पर खलीफा ने क्या निर्णय किया हसन की सूझबूझ से तेल के बारे में वास्तविकता का पता चल गया इससे खलीफा को न्याय के लिए सबूत मिल गया उन्होंने वाजिद को अली ख्वाजा की मोहरे वापस करने का आदेश दिया इसके साथ ही उन्होंने विश्वासघात के अपराध के लिए वाजिद को सजा सुनाई खलीफा ने बुद्धिमान हसन को बहुत सा पुरस्कार दिया प्रश्न नंबर तीन शब्द का अर्थ देकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए एक अपील अर्थ तो निवेदन वाक्य बना भी उसने खेत में पानी देने की अपील की बे तहखाना तो खाना। जमीन के नीचे बना कमरा वाक्य ने तेल के घड़े तह खाने में रख दिए अभाव अर्थ कमी वाक्य बनाए उसके पास रहने की जगह का अभाव था चार सबूत तो प्रमाण वाक्य बनावी सका मेरे पास चोरी का सबूत है पांच जांच तो तपास पुलिस हमारे घर में जांच करने आई त्यार बाद प्रश्न नंबर चार मुहावरे का अर्थ देकर वाक्य प्रयोग कीजिए एक सिर खुजालना अर्थ थशे समझ न पाना कि क्या किया जाए वाक्य बनाई शक प्रश्न सुनकर लड़का सिर खुजालने लगा बे पैरों तले जमीन खिसक जाना अर्थ थशे आघात लगना वाक्य बनाई शक जब यात्री को मालूम हुआ कि जेब से बटुआ गायब हुआ है तो उसके पैरों तले की जमीन खिसक गई त्रण कहा होना વાદ વિવાદ હોના વાક્ય બનાવી શકાય સીટ પર બેઠક યાત્રિઓમાં રાજુ સિર પકડ કર બેઠ ગયા પ્રશ્ન નંબર પાંચ આપને હુએ પ્રવાસ કા વર્ણન કરે આપણે મિત્ર પત્ર લિખીએ તમે કરેલા પ્રવાસ વર્ણન કરતો પત્ર તમારા મિત્ર લખવાનો છે સૌ સરનામું લખીશું પંદર આનંદ નિવાસ કાલબા દેવી રોડ મુંબઈ અહીંયા તમારે તમારું સરનામું લખવાનું છે ત્યારબાદ તારીખ લખવાની છે અને સંબોધન તમારા મિત્રનું નામ લખવાનું છે સપ્રેમ નમસ્કાર કલહી હી મુજે તુમ્હારા પત્ર મિલા તુમ્હારી દીદી કી સગાઈ કી ખબર પડકર બહુ ખુશી હુઈ પિછલે રવિવાર કો હમ કુછ મિત્રોને એક પ્રવાસ કા આયોજન ક્યા થા સુબહ નવ બજે હમ સબ મિત્ર ગેટવે ઓફ ઇન્ડિયા પહોંચ ગયે વહા એક મોટર બોટ મેં બેઠક હમ એલિફન્ટા કે લીએ ચલ દીએ ठंडी ठंडी हवा की लहरों ने हमारे तन मन को पुलकित कर दिया लगभग एक घंटे की जल यात्रा के बाद हम एलिफेंटा पहुंचे एलिफेंटा का वास्तविक नाम धारापुरी है हमने वहाँ की प्राचीन गुफाएं देखी कई गुफाओं में बुद्ध की प्रतिमाएं हैं एक गुफा में ब्रह्मा विष्णु और महेश की त्रिमूर्ति है उसने हम सबका मन मोह लिया हमने वहाँ के एक होटल में खाना खाया कुछ समय हमने विश्राम करने और खेलने में बिताया शाम को पाँच बजे हम मुंबई लौट आए हमारा यह एक दिवसीय पर्यटन बहुत ही मज़ेदार रहा उसकी याद आज भी हमारे मन को प्रसन्न कर देती है अपने माता पिता से मेरा प्रणाम कहना शीला दीदी को बधाई तुम्हारा मित्र सुरेश तुम्हारे तुम्हारू नाम लिखवा नु प्रश्न नंबर छः क्या आपके साथ भी कभी कोई ऐसी घटना घटी है कि आपको न्याय के लिए किसी के पास जाना पड़ा हो उस घटना को विस्तार से लिखिए एक बार मैं अपनी छोटी बहन मिलन के साथ मेले में गया था मेला हमारी गली में ही था माँ ने हम दोनों को दस दस रुपये दिए मेरे बटुओ में दस रुपये का एक नोट पहले से पड़ा था यह दस का नोट मिलने पर दस रुपये के दो नोट अर्थात बीस रुपये हो गए मेले में हम दस दस रुपये की कुल्फी खाई मैंने अपना बटुआ खोला उसमें से एक दस का नोट निकाल कर कुल्फी वाले को दिया मिनल ने अपना बटुआ खोला तो वह खाली था उसने मेरे बटुआ में पड़ा नोट देख लिया था उसे लगा कि मैंने उसका दस रुपये का नोट ले लिया है नहीं तो मेरे पास दो नोट कहाँ से अपने बटुओं में नोट न देखकर मिनल रुआसी हो गई बोली लगता है मेरा नोट तूने ले लिया है अब मैं कुल्फी का पैसा कहाँ से दूँ मैंने उसे समझाया कि दूसरा दस रुपये का नोट मैंने बटुओं में पहले से है पर वह न मानी और मुझे झूठा बताने लगी मैंने अपने बटुए से नोट कुल्फी वाले को दिया और मिनल को लेकर माँ के पास आया मैंने माँ से कहा माँ देखो मिनल मुझे झूठा कह रही है आपने जो दस का नोट दिया था वह इसने कहीं गिरा दिया अब अपनी गलती के लिए मुझे दोष दे रही है माँ अब तू ही इसको समझा मिनल अभी भी रो रही थी मुझे झूठा साबित कर रही थी माँ ने उससे कहा कि अरे पगली टेबल पर देख वह क्या पड़ा है माँ का दिया हुआ नोट मिनल टेबल पर ही भूल गई थी वह नोट उसने बटुए में डाला ही नहीं था तो मिलता कैसे अब मिनल को अपनी भूल का पता चला उसने मुझे क्षमा मांगी उसने मुझसे क्षमा मांगी प्रश्न नंबर सात अ निम्नलिखित शब्दों में से क्रियावाचक शब्द ढूंढकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए अह के शब्द आपेला है तम क्रियावाचक शब्द वाक्य प्रयोग करवा एक खेलता वाक्य बनाई शायद वह शाम को क्रिकेट खेलता है बे पढ़ती वह लड़की रोज सुबह पुस्तक पढ़ती है त्रण रोता बच्चा जब गिरता है तो वह रोता है चार खाना वह खाना बना रही है पांच नहाना तो मुझे सुबह सुबह ठंडे पानी से नहाना पसंद है બચ્ચો કહાની સુનાઈ બે રાત ભોક રહે ભોક રહે ક્રિયાવાચક શબ્દ છે ત્રણ વટાખે છૂટતે હુ દેખ રહ देख रहा था क्रियावाचक शब्द है वाक्य है वह क्या देख रहा है चार वेदांत किताब पढ़ रहा था उड़ रही थी ए क्रियावाचक शब्द है पतंग कहाँ उड़ रही थी एवं रीते वाक्य बना सक प्रश्न नंबर आठ निम्नलिखित कहानी के चित्र एवं वाक्य उलट पुलट हो गए हैं इसको पढ़िए અહીંયા એક વાર્તા આપેલી છે તેની અંદર વાક્ય છે જે આડા આવળા થઈ ગયા છે તે આડાઅળા વાક્ય તમારે વાંચવાના છે અને આ આડીઅવળી વાક વાર્તા છે તેને આપણે સીધી કરી અને યોગ્ય ક્રમમાં ગોઠવી લખવાની છે કહાનીના વિકાસક્રમ અનુસાર હવે ક્રમમાં લખવી પહેલું વાક્ય થશે એક દિન જંગલ મેં એક શેર સો રહ્યા હતા शेर जहां सो रहा था उसके पास एक बिल था जिसमें एक चूहा रहता था बीजू वाक्य थे शेर को सोया हुआ देखकर चूहा उसके पास गया तीजु वाक्य था शेर की नींद खुल गई और उसने गुस्से से चूहे को पंजे में पकड़ लिया चौथा वाक्य था एक दिन एक शिकारी जंगल में शिकार करने आया

એજ્યુકટેક ચેનલ તરફથી વિડીયો નિહાળવા બદલ આપનો આભાર આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એજ્યુકટેક અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો આભાર દોસ્તો